इस दिवाली की सफाई में ना मुझे पता चल गया कि अब मैं बुढ़ी हो चुकी हूँ। एक बार एक कुर्सी पे चढ़ गई, अब उसे उतरने के लिए मुझे सोचना पड़ गया। पूरे 10 मिनट लगे, कैसे उतरूँ, जिस तरह भी उतर गई। मेरे शरीर के हर कोने से खट खट ठक ठक की आवाज़ आने लगी है। वरना यार आप लोग के कमेंट्स ने तो मुझे भ्रम में ही रखा था। सो यंग, गॉर्जियस, लवली, क्यूट। यार इतना झूठ नहीं बोलने का। पर आप लोग यूं ही झूठ बोलते रहिए, मुझे अच्छा लगता है। धन्यवाद। राधे राधे।